A wonderful good morning to all of you. Okay, today we are discuss about the grammar. So take out your grammar book, open the page number 79. The topic is subject and object question. Okay, first of all, you all of you know about the must be know about the subject and object questions. Okay, so here is given with the examples. Okay, so here is given two types of questions. Some are the subject question and some are the object question. So first we see the subject question, how to ask about the subjects. Okay, so asking about the subject, so first is Amit met Lata. Amit kisse mila? Lata se mila. So yahan pe hum ek question subject question kar sakte ki who met Lata. It means Amit is the subject. Yes, and met is the verb and that is the object. And we have to put here subject question. हमें subject question बनाना है, okay? So, who met Lata? It means, Lata से कौन मिला? Subject ये क्या आएगा? Question में आ जाएगा. Who met Lata? Okay, understood? Now next, Anu has got the key. अब Anu को keys मिली थी, okay? So, किसे keys मिली थी? Who has got the keys? Okay, in this way that are the subject questions. Okay, asking about the subject question, is types of subject question पूछ सकते हो. Now next we see the asking subject, asking about the object. Okay, अब हम देखेंगे कि object question कैसे होते हैं, how to frame the object questions. So here is given some example. We see Amit met Lata. ओके अमित मेट लता. अमित किससे मिला? लता से. अब लता इट्स ऑब्जेक्ट. यस, अमित इज सब्जेक्ट, मेट इज द वर्ब एंड लता इज ऑब्जेक्ट. सो वी हैव टू फ्रेम द क्वेश्चन विथ ऑब्जेक्ट्स. ओके, ऑब्जेक्ट को लेके हमें क्वेश्चन बनाना है. सो हु डिड अमित मीट. अब अमित से कौन मिला? कौन मिला? लता मिली. ओके, सो इन दिस वे is the object question. Okay, now next, Nitin loves Reena. Nitin Reena se pyar karta hai. Okay, so Reena abhi Nitin se kon. Okay, so who does Nitin love? Okay, that are the object question. Okay, so in this way we have to frame the object question. Understood? Now next we see some important points to note. Okay, now we next see some important points of point to notes. Here is given some important point that must be remember to all of you. Okay, when we ask about the subject, jab hum subject ke bare mein bolte hain, tab kya? The verb is the question has the same form as in the statement. तो वर्ब का जो फॉर्म है वो एज इट इज रहेगा, उसे हम चेंज नहीं करेंगे. ओके, वी डू नॉट यूज द इंट्रोगेटिव फॉर्म ऑफ द वर्ब विद डू डज डिड. इट मीन्स कि हमें इंट्रोगेटिव फॉर्म का यूज नहीं करना है वर्ब के साथ. ओके, जैसे कि डू डज डिड, दैट आर द इंट्रोगेटिव फॉर्म. ओके, सो हियर इज गिवन सम एग्जाम्पल फॉर द अंडरस्टैंडिंग. वी सी फर्स्ट, टॉम लाइक्स ऑरेंज. ओके, टॉम लाइक्स ऑरेंजेस, टॉम को ऑरेंजेस पसंद है. Okay, so who likes oranges? That are the correct sentence. Okay, that are the correct questions. Then who does like oranges? That is the wrong. Okay, then next, Mala saw the thief. Who saw the thief? Who did she the thief? अब यहाँ पे देखो कि क्या बोला गया है कि हमें do, does, did का यूज नहीं करना है. ओके, तो इट मीन्स यहाँ पे डज का यूज किया, दैट मीन्स इट्स अ रॉन्ग. यहाँ पे भी डिड का यूज किया, दैट मीन्स इट्स अ रॉन्ग. ओके, सो दैट सेंटेंस इट्स अ वेरी हेल्पफुल टू अस फॉर द अंडरस्टैंडिंग. ओके ओके, अब हमने क्या देखा था कि सब्जेक्ट में जो है इंट्रोगेटिव फॉर्म का हमें यूज नहीं करना है. बट व्हेन वी आस्क अबाउट द ऑब्जेक्ट, जब हम ऑब्जेक्ट के बारे में बोलते हैं, दैट टाइम हमें जो क्वेश्चन फॉर्म है, इट मीन्स इंट्रोगेटिव जो फॉर्म है, लाइक हेल्पिंग वर्ब, डू, डज, डिड, इसका यूज हमें क्वेश्चन में करना है. सो कैसे? वी यूज द इंट्रोगेटिव फॉर्म ऑफ द वर्ब. द सुटेबल हेल्पिंग वर्ब हैज टू बी प्लेस बिफोर द सब्जेक्ट. ओके, सो फर्स्ट इज नैन्सी वॉन्ट्स हिज वॉन्ट्स दिस डॉल, दैट इज द क्वेश्चन. ओके, सो वॉट डज नैन्सी वॉन्ट एंड वॉट नैन्सी वॉन्ट्स. सो जब हम ऑब्जेक्ट क्वेश्चन, ऑब्जेक्ट का क्वेश्चन हम फ्रेम करते हैं, दैट टाइम हमें
डू डज डिड का यूज करना है इन सेंटेंस. ओके सो दैट फर्स्ट सेंटेंस इट्स अ राइट सेंटेंस. ओके देन व्हाट नैन्सी वांट्स इट्स अ रॉन्ग. देन नेक्स्ट राधा वोर अ रेड साड़ी. ओके सो व्हाट डिड राधा वोर इट्स अ राइट सेंटेंस एंड नेक्स्ट व्हाट राधा वोर इट्स अ रॉन्ग. ओके सो इन दिस वे यू हैव टू make you have to frame the object questions okay with the help of some interrogative forms or some helping verbs. Okay now next we see we use who for people and what for things or idea. अब आपको एक चीज यहाँ पे ध्यान रखनी है. You must have to remember that thing. जब आप peoples के बारे में बोलते हो that time you have to use who. ओके एंड देन अगर आप थिंग्स या किसी आइडिया के बारे में बता रहे हो या पूछ रहे हो दैट टाइम यू हैव टू यूज व्हाट. ओके हियर इज गिवन सम एग्जांपल्स फॉर द अंडरस्टैंडिंग. सो वी सी व्हाट आर यू सेइंग. आप क्या बताना चाहते हो. अब यहाँ पे आप किसी पर्सन के बारे में बोल रहे हो क्या. नहीं तो इसीलिए यहाँ पे क्या यूज किया है व्हाट. अब हु आर यूर फोनिंग. अब आपको किसने कॉल किया. अब यहाँ पे पीपल के बारे में किसी पर्टिकुलर पर्सन के बारे में बताया गया है इसलिए यहाँ पे क्या यूज किया गया है हु. नाउ नेक्स्ट व्हाट इज योर फेवरेट सॉन्ग. ओके सो यहाँ पे हमें सॉन्ग के बारे में कुछ थिंग्स के बारे में बताया गया कुछ आइडियाज के बारे में बताया गया है इसलिए हमने यहाँ पे व्हाट का यूज किया गया है. देन हु इज योर फेवरेट सिंगर. ओके तो अभी आपका फेवरेट सिंगर हर एक का अलग अलग होगा तो किसी पर्सन के बारे में यहाँ पे पूछा गया है दैट्स वाई यहाँ पे क्या यूज किया गया है हु. नाउ वी सी द एक्सरसाइज. ओके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मेक क्वेश्चन विद हु और व्हाट टू गेट द अंडरलाइन सब्जेक्ट एज द आंसर. ओके हियर इज गिवन सम क्वेश्चंस हियर इज गिवन सम एग्जांपल्स. ओके एंड वी हैव टू सॉल्व विद यूजिंग ऑफ हु और व्हाट. ओके सो फर्स्ट इज सॉल्व हियर. We see Indu has taken your umbrella. अब यहाँ पे person के बारे में बोला गया है people के बारे में बोला गया है that's why यहाँ पे क्या use किया गया है who has taken my umbrella. Okay understood. Then next some boys broke the window. Okay so how to frame that questions. Some boys it means यहाँ पे भी peoples के बारे में बताया गया है so हम क्या use करेंगे यहाँ पे who. We use here who broke the window. Okay. In this way, you have to solve all the examples in your copy. Okay. Then, now we see the next question. Make questions with who or what to get the underlying object as the answer. Here, we make the questions with who and what. Okay. So, let's start. First is solved here. Tom helped the poor. ओके सो हियर इज अबाउट द ऑब्जेक्ट्स. ओके द ऑब्जेक्ट इज द पुअर. सो हाउ टू फ्रेम द क्वेश्चंस हु डज टॉम हेल्प. ओके टॉम की हेल्प किसने की. ओके देन नेक्स्ट शी बाउथ अ बिग डॉल. ओके सो बिग डॉल इज अ थिंग. ओके नॉट अ पर्सन. सो वी यूज व्हाट. व्हाट डिड शी ब्रिंग. ओके In this way, you have to solve all questions in your copy. So, that is the homework for you. Okay, you have to solve, you must be solved in your grammar copy. Okay, thank you.